الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. محترم حضرات، خواتین، چھوٹے بچوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ رمضان مبارک کے ان راتوں میں دین کی کچھ باتیں ہم سن رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق دے. گزشتہ درسوں میں جو باتیں ہمارے ساتھ تھیں وہ یہ کہ ہم متقی بن جائیں. اللہ اکبر، تقوی، اس کی اہمیت کیا ہے، تقوی کہاں سے حاصل ہوتا ہے. ایک آدمی، مرد ہو یا عورت، جب متقی بن جاتے ہیں تو ان کے اندر کیا کیا صفات پیدا ہوتے ہیں، کیسے ان کے اخلاق سدھر جاتے ہیں. اور پھر ہم نے یہ بھی جانا کہ تقوی کے فائدے دنیا میں کیا حاصل ہوتے ہیں اور آخرت میں کیا حاصل ہوتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ محترم بھائیوں، بہنوں، چھوٹے بچوں، ایک بہت ہی بنیادی بات، اہم بات میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے، وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کس چیز کی وجہ سے سب سے زیادہ لوگ جنت میں داخل ہوتے ہیں، مطلب وہ کیا سبب ہے، وہ کیا چیز ہے جس کی وجہ سے سب سے زیادہ لوگ جنت میں جاتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تقوی اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر، وحسن القلق، اچھی عادتیں. اسی کے ساتھ ساتھ آج کی اس درس میں جو باتیں میرے ساتھ ہیں وہ یہ کہ صبر کے تعلق سے کچھ باتیں مجھے آپ کے سامنے کہنی ہیں. ہمارا یہ جو درس آپ کے ساتھ آدھا گھنٹے تک رہے گا اور اس میں کچھ باتیں صبر کے تعلق سے مجھے اور آپ کو سننا اور سنانا ہے. تو سب سے پہلی چیز، صبر کسے کہتے ہیں؟ تو کسی بھی چیز کا معنی اگر آپ معلوم کریں تو زبان لغہ میں الگ ہوتا ہے، اس کا اصطلاحی معنی الگ ہوتا ہے. تو یہاں ہم بیان کریں گے صبر کے بارے میں. کہا کہ ثبات القلب عند موارد الاضطراب، یعنی ایسے کچھ حالات آ جائیں جو اضطرابی کیفیت کی ہو، ہیجانی کیفیت کی ہو، اس وقت اپنے دل کو کنٹرول میں رکھنا، اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھنا، اپنے آپ کو سنبھالنے کا نام صبر ہے. بڑی بڑی چیزیں میری اور آپ کی زندگی میں آتی ہیں، ایسے وقت میں اپنے آپ کو قابو میں کر لینا، سنبھال لینا، اس کا معنی ہوتا ہے صبر. صبر کئی قسم کا ہوتا ہے، جہاں مشہور تین قسمیں ہیں. الصبر علی طاعت اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت میں آپ صبر کریں. کیسے صبر کریں؟ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بجا لاتا ہے، اسے تکلیف ہوتی ہے، مشقت ہوتی ہے، صبر کرتا ہے. تراویح کی نماز پڑھتا ہے، پیر دکھتے ہیں، صبر کرتا ہے. یہ صبر علی طاعت اللہ. اور بھی بہت ساری عبادتیں ہیں جس میں آدمی کو مشقت محسوس ہوتی ہے، صبح صبح اٹھ کے سحری کرنا،
नींद की कैफियत होती है, सहरी करनी पड़ती है, आदमी सहरी करता है, अस्सब्र अला ताअतिल्लाह, और औरत है उसे हिजाब का हुक्म है, काफ़ी गर्म दिन है लेकिन उस गर्मी के माहौल में भी वो अपना बुरका पहनती है, सब्र करती है, सब्र अला ताअतिल्लाह, ये अल्लाह तबारक व तआला की इताअत पर सब्र है। सब्र की एक दूसरे किस्म है अस्सब्र अला मासियतिल्लाह, आदमी गुनाहों से बच जाता है, गुनाहों की गंदगियों से बच जाता है, तो ये सब्र है, आदमी सब्र करता है। दूसरे लोग हैं, जिस मुल्क में हम रहते हैं लोग सूद खाते हैं, सूद देते हैं, सूद लेते हैं, एक मुसलमान है सब्र करता है ताकि ये चीज़ मेरे लिए जायज़ नहीं, और वो सब्र करता है, और वो सब्र अस्सब्र अला ताअतिल्लाह, इस पर वो सब्र करता है। इसी तरह अस्सब्र अला अक्दारिल्लाह एक और सब्र है, जो अल्लाह तबारक व तआला जैसे कुछ आपकी तकदीर में बास चीज़ें लिख देता है आप और हम उस पर सब्र करते हैं। किसी की तकदीर में गुर्बत लिख दी, उसने सब्र किया, किसी की तकदीर में हाथ पैर का माजूर लिख दिया, उसने सब्र किया, किसी की आंखें छीन ली गईं, उसकी बिनाई चले गई, उसने सब्र किया। अस्सब्र अला अक्दारिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने जैसे कुछ तकदीर लिखी आदमी उस पर सब्र करता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हम देखते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सब्र किया। आपको मालूम है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए हैं, नया नया ज़माना है मदीने का, अभी बदर की जंग नहीं हुई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में आए हैं और सअद बिन उबादा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु सहाबी हैं, उनके पास जा रहे हैं उनकी इयादत करने के लिए। तो वहाँ जब जाने लगे सअद बिन उबादा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु के पास, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने गधे पर सवार हैं और साथ में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत उसामा बिन ज़ैद भी हैं, और रास्ते में देखा कि बहुत सारे मुनाफिक हैं, यहूदी भी हैं, उनके साथ कुछ मुशरिक भी हैं, और मुनाफिकों का जो सरदार था अभी मुसलमान नहीं हुआ था, अब्दुल्लाह बिन उबई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पहुँचे अपने गधे पर और उन लोगों को सलाम किया, नसीहत की, तो अब्दुल्लाह बिन उबई ने कपड़ा उठाकर अपने नाक पर रख लिया, बोला कि तुम्हारे गधे के उस धूल से हमें तकलीफ़ होती है, तुम ऐसा करो अपने यहाँ रहो, अगर कोई आए तो उसे नसीहत करना, ऐसा हर एक को नसीहत करने की ज़रूरत नहीं है। अब्दुल्लाह बिन रवाहा उन्होंने कहा कि नहीं, हमको अच्छा लगता है कि आप नसीहत करें, आप नसीहत कीजिए। एक तरह की लड़ाई की कैफियत पैदा हो गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से चले गए और सअद बिन उबादा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु के पास गए, कहा कि देखिए अबू हुबाब अब्दुल्लाह बिन उबई कैसे कैसी बातें करता है। सअद बिन उबादा रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके आने से पहले मदीने का सरदार हम उसको बना लेते थे, आपके आने की वजह से उसकी सरदारी खतरे में पड़ गई, इसलिए वो आपसे जलता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी तकलीफ दी गई। उस वक्त अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा अब्दुल्लाह बिन उबई से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गधे पर बैठकर आने की वजह से तूने अपने नाक पर कपड़ा रख लिया कि उस गिर से तुझे तकलीफ़ होती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गधे की खुशबू तेरे उसकी बदबू तेरे खुशबू से ज़्यादा अच्छी है। तो मालूम यह होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा भी तकलीफ़ दिया गया, बातों से तकलीफ़ दिया गया दी गई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र किया, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना सब्र किया एक अलग मौजू है,
और उस पर इंशाअल्लाह हम बताएंगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र कैसे था। इससे भी बढ़कर आज की इस मुख्तसर से दर्स में हमारे पास और 20 मिनट का वक्त बाकी है, मुझे आपको ले चलना है अहद नबवी की कुछ औरतों की बात आपको सुनानी है जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में सब्र किया। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन ने अता इब्न रिबाह से कहा कि मैं क्या तुमको एक जन्नती औरत बतलाऊं? अगर आज आपसे कोई कहे कि आओ देखते हैं जन्नती औरत, तो कोई कहेगा कि ज़रूर हम ऐसी औरत को देखना चाहेंगे जो जन्नत की है, जन्नती औरत है। तो अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि देखो उस काली औरत को, वो जन्नती औरत है। वो काली औरत हादिहि अल-मरअत अस-सौदा, ये काली औरत जन्नती औरत है। कहा कि क्यों? कहा कि ये औरत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे ऊपर मरगी की बीमारी तारी हो जाती है, वह अन्य तकशफ, और मेरे कपड़े खुल जाते हैं, यानी इस तकलीफ से मैं ऐसे तड़पती हूँ कि मुझे सतर खुल जाता है, मेरे कपड़े मेरे जिस्म से इधर उधर हो जाते हैं, आप अल्लाह से दुआ कीजिए कि ये बीमारी मुझसे दूर हो जाए। जैसे आजकल के ज़माने में हम फिट्स जिसे कहते हैं, मरगी की बीमारी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन शिअति दाउतु लकी व इन सबरति फलकिल जन्ना, ऐ औरत अगर तू सब्र करती है तो मैं तेरे लिए, अगर तू चाहती है तो मैं तेरे लिए दुआ करूं, अगर तू सब्र करती है तो तेरे लिए जन्नत है। उस औरत ने क्या कहा होगा? वो लोग तो जन्नत के लिए तड़पते थे। उस औरत ने कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सब्र करती हूँ, बस इतनी दुआ आप अल्लाह तबारक व तआला से कर दें कि मैं उस हालत में मेरे जिस्म पर मेरा कपड़ा बाकी रहे, अपने सतर का, अपने हिजाब का। उस जमाने की ख्वातीन को, सहाबियात को इतना लिहाज था कि मर्ज की हालत में, बीमारी की हालत में, बेहोशी की हालत में भी वो उनके कपड़े जिस्म से इधर उधर हो जाएं उनको पसंद नहीं था। अल्लाह अल्लाह। लेकिन आज जानबूझकर अगर ऐसा किया जाता है, खातून जा रही हैं, जिस्म पर बुरका है, सर पर कपड़ा नहीं, और जिस्म कहीं से बुरका भी ऐसा है कि अगर बुरका ना हो तो अच्छा, ऐसी हालत है, बुरका भी इस ढंग का है। कहा कि उस खातून को देखिए, कहा आप दुआ फरमा दीजिए कि उस हालत में मेरे कपड़े ना खुलें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ उस औरत के हक में कबूल हुई। इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला ने फरमाया कि यह औरत जन्नती है, यह औरत जन्नती है। इसी तरह आप देखेंगे सब्र की बात जब आती है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह से गुजर रहे हैं, देखा कि एक औरत है बैठकर रो रही है, उसका किसी के इंतकाल हो गया है, कोई मर गया है, दुनिया से चला गया है, औरत रो रही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत से कहा इत्तकिल्लाह वस्बिरी, ऐ औरत इत्तकिल्लाह, ऐ औरत तू अल्लाह से डर, सब्र कर, सब्र कर, अल्लाह तबारक व तआला सब्र का बदला तो जन्नत होता है, सब्र कर। तो उस औरत ने कहा आप को नहीं मालूम कि मेरे ऊपर कितनी बड़ी मुसीबत आई, अगर ये मुसीबत आप पर आती तो आपको मालूम होता। तो उस औरत ने ऐसा जवाब दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से चले गए। बाद में लोगों ने बताया कि अल्लाह की बंदी वो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, फिर पीछे से दौड़ी दौड़ी आई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने जाना नहीं, पहचाना नहीं कि आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सब्र इंद सदमतिल उला, सब्र पहले वक्त में होता है जैसे मुसीबत आई। आपने कहा अल्लाह तबारक व तआला मुझे सब्र दे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ऐसा नहीं है कि आदमी खूब वावेला मचाए फिर बाद में कहे क्या करें अब तो सब्र के सिवा कोई चारा नहीं। आदमी सब्र करे, मालूम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि अल्लाह हम तुम्हें आजमाएंगे, हाँ तुम्हारे जानों में कमी करके, मालों में कमी करके, हाँ फलों में कमी करके, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आजमाइश होगी। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि ये दुनिया ही इब्तिला और आजमाइश का घर है, यहाँ लोग आजमाए जाते हैं। जिसका ईमान जितना पुख्ता होता है उसकी आजमाइश वैसे ही होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबी पहुँचते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कांप रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबी ने पूछा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको इतनी कपकपाहट कैसे आती? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि दो आदमियों के बराबर मुझे बुखार में तकलीफ होती है, और अजर व सवाब भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उतना ही दिया जाता है। अशद्दुन नासी बलाअन अल अंबिया थुम्मल अम्थल फल अम्थल, जिसका ईमान जितना पुख्ता होता है उसकी आजमाइश और मुसीबत भी वैसी होती है। दोस्तों अजीजों, माँ और बहनों, चलिए हम आपको सुनाते हैं एक और सहाबिया, सफिया, सफिया बिन्त अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हा, सहाबिया हैं। और ये जंग ख़त्म हुई है, उहद की जंग, और ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ियल्लाहु ताला अन कहते हैं कि मैंने अचानक एक औरत को देखा कि वो जंग के मैदान में दूर से तेज़ी के साथ आगे आ रही है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत को पहचान लिया और फौरन कहा कि देखो उस औरत को रोको जो आ रही है। तो मैंने देखा और मुझे भी पहचान लग गई कि मेरी माँ सफिया है, और मैं करीब गया कि उस मेरी माँ को रोकूं, लेकिन उन्होंने ज़ोर से मुझे ढकेला कि मैं एकदम सीने के बल सामने की तरफ चला गया। सफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़ी यानी जसामत की खातून थी, तो बड़े ताकतवर खातून थी, कहा कि उन्होंने ऐसे ढकेला कि मैं सामने हो गया। हुआ यह था कि सफिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की खबर सुनकर देखने आई थी, लेकिन हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुसला किया गया था, उनका सीना चीरा गया था, कान काटे गए थे, नाक काटी गई थी। उस मस्ख शुदा लाश को देखकर शायद वो बर्दाश्त न कर सके, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको रोकने को कहा। तो कहते हैं ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, पहले तो उन्होंने मुझे ढकेला और फिर मैंने कहा कि अल्लाह के नबी का हुक्म है कि आप आगे ना बढ़ें। जैसे उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनी रुक गए। अल्लाह अकबर, वैसे जज्बात में भी वैसे जज्ब गम के जज्बात हैं, गम में डूबे हुए हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हुक्म है कि आप आगे ना बढ़ें, तो रुक गए। बोला कि अच्छा चलो, मैं दो कफन लाई हूँ, दो कपड़े के टुकड़े लाई हूँ, और इससे मेरे भाई को कफना दिया जाए। और जब कफन देने का वक्त आया तो वहाँ देखा कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बगल में और एक अंसारी सहाबी भी हैं। इन लोगों को शर्मिंदगी महसूस हुई कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दो कपड़ों में कफनाए जाएं और अंसारी सहाबी की लाश पर कफन न हो। ऐसा किया, चलो ऐसा करते हैं, एक कपड़ा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और दूसरा कपड़ा
अंसारी सहाबी को, लेकिन देखा कि एक कपड़ा बड़ा है एक कपड़ा छोटा है, तो ऐसा किया कि उसमें कुरा डाला गया, जिसके जिसके हिस्से में जो कफन आया उसे वो कफनाया गया। यह औरत सफिया बिनते अब्दुल मुत्तलिब, उनका सब्र देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब बात आई कि न आप आगे न बढ़ें तो उनके कदम रुक गए। हमारी औरतों का भी हाल ऐसे होना चाहिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात जब आ जाए तो ख़ानदान के रस्म व रिवाज, हमारे खुशी में गम में सुन्नत का लिहाज रखना चाहिए, हम सुन्नतों का लिहाज रखें। चलिए मैं और एक खातून की बात बताता हूँ, ये हैं उम्मे हारिसा। ये हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की माँ की बात है। उम्मे हारिसा की माँ बहुत बूढ़ी हैं, नाबीना हैं, अकेले बेटा हारिसा हैं जो अपनी माँ की खिदमत में लगे हुए हैं, लेकिन माँ से इजाज़त चाही कि मैं भी जंग में जाना चाहता हूँ। जंग की इजाज़त मिली, और ऐसा भी हुआ कि जंग के वाक़े होने से पहले, मतलब ये बदर का मौका था, कि अचानक कहीं से कोई तीर आया और हारिसा रज़ी अल्लाह ताला शहीद हो गए। उस तीर की वजह से हारिसा रज़ी अल्लाह ताला शहीद हो गए। जंग ख़त्म हुई, सारे लोग वापस मदीना आ रहे हैं, और मदीने में जो बच्चे औरतें हैं वो अपनों की इस्तकबाल के लिए हुदूद मदीना पर हैं, और कोई अपने शोहर को जो गाजी बनकर आ रहा है, कोई औरत उसकी तरफ देख रही है कि मेरा शोहर गाजी बनकर आ रहा है, कोई अपने बाप को तलाश रहा है बच्चा, कोई औरत अपने शोहर को तलाश रही है, कोई औरत अपने बेटे को तलाश रही है कि जंग से एक लोग वापस आ रहे हैं, लेकिन हारिसा की माँ अपने बेटे को तलाश रही है, सबसे पूछ रही है कि मेरा बेटा कहाँ है। कोई कुछ बोलता नहीं, हर एक की जबान बंद है, कोई कुछ बोलता नहीं है। कैसे उस नाबीना औरत को, हारिसा की माँ को बोले, कैसे वो दिल और वो किस जबान से बोले कि तुम्हारा बेटा जो अकलौता बेटा है, तुम्हारा सहारा है, वो तुम्हारा और वो शहीद हो गया है। अल्लाह तबारक व तआला ने उस औरत को सब्र दिया, और होते होते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊंट के पास पहुंची, और उस वक्त तक उनको बस खबर आ चुकी थी कि उनका बेटा शहीद हो चुका है। उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताइए कि मेरा बेटा कहाँ है, मेरा बेटा कहाँ है। कहाँ है का मतलब ये था कि क्या जन्नत में है। ये तो मालूम है कि मेरा बेटा शहीद हो चुका है, मेरा बेटा शहीद हो चुका है, वो अब जिंदा नहीं रहा, लेकिन माँ चाहती थी कि वो यकीन कर ले कि बेटा कहाँ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़बाने रिसालत से कहा, या उम्मे हारिसा इन्नहा जिनानुन फिल जन्ना। हारिसा की माँ ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मेरा बेटा जन्नत में है। कहा कि हारिसा की माँ, क्या बात करती हो, अल्लाह के पास एक जन्नत नहीं कई जन्नतें हैं, कई जन्नतें हैं। व इन्नबनका असाबल फिरदौस अलआला, तेरे बेटे को जन्नतुल फिरदौस मिली है। अल्लाह, एक औरत जिसका एक ही बेटा था, शहीद हो चुका, वो चाहती है कि बस उसने कहा कि आप बता दें कि मेरा बेटा जन्नत में है तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूं, अगर नहीं है तो मैं उस पर रोऊं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तेरा बेटा जन्नतुल फिरदौस में है। ये कौन है? हारिसा बिन नुमान रज़ी अल्लाहु अन्हु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज के सफ़र पर गए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ुरान, तिलावत क़ुरान की आवाज़ सुनी। अल्लाह अल्लाह, दोस्तों, अजीज़ों, माओं,
और बहनों, रमज़ान मुबारक के इस महीने में हैं, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त आप और मैं तिलावत कुरान पर लगाएं। इस माहौल में, इन दिनों में मुसलमानों के जो दुश्मन हैं, मक्कार, अय्यार, फासिक, फाजिर, काफिर, ये लोग मुसलमानों को मशगूल रखने के लिए इस्लाम पर एतराज़ात की बौछार कर देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एतराज़ होता है, आपकी सीरत पर एतराज़ होता है, और काबतुल्लाह की तकद्दस पर एतराज़ होता है, क़ुरान मजीद पर एतराज़ होता है। आप देख लें, अपने लोगों से पूछ लें कि जितने ये चीज़ें हैं जिसको हम यूज़ करते हैं, व्हाट्सएप के नाम पर और दूसरे फेसबुक के नाम पर, सारे एतराज़ात की बुझार लगी हुई है। और उनका मकसद ये है कि इस महीने में भी इन लोगों को जवाब देने पर मजबूर कर, मसरूफ़ रखें, बस वो हमारा जवाब ही देते रहें। वो एक उनकी साजिश है। वयमकुरून वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। उनके मकर पर उन्हें छोड़ दें, उनके मकर पर उन्हें छोड़ दें। कम से कम इस महीने में अपने आप को कुरान से दिल लगाएं। हम बात कर रहे थे हारिसा बिन नुमान रज़ी अल्लाहु अन्हु की, जन्नत में कुरान मजीद की तिलावत करता हुआ सुना गया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अमीन से पूछा कि जिब्रील, ये किसकी आवाज़ है, ये किसकी आवाज़ है जो हम सुन रहे हैं? जिब्रील अमीन ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हारिसा बिन नुमान है, हारिसा बिन नुमान की आवाज़ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कदालिकुमुल बिर, कदालिकुमुल बिर, बिल्कुल ऐसे ही होता है नेकी का बदला, ऐसे ही होता है माँ बाप के साथ नेकी करने का बदला। हारिसा बिन नुमान अपनी माँ का बड़ा एहतराम करते थे, माँ के साथ बड़ा अच्छा सलूक करते थे, अपने हाथ से उनको खाना खिलाते थे, अपनी माँ को खाना खिलाते थे, अपनी माँ की खिदमत करते थे। अल्लाह ने उनका ये बदला दिया कि अल्लाह तबारक तआला ने उनको इतना बड़ा मुकाम दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़बान मुबारक से कह दिया कि जन्नतुल फिरदौस में उनको जगह मिली है। कदालिकुमुल बिर, कदालिकुमुल बिर। मोहतरम हज़रात, ख़वातीन, ये बातें थीं सब्र के ताल्लुक से, कि सब्र किसे कहते हैं, सब्र की कितनी किस्में हैं, और सहाबियात की कुछ मिसालें मैंने आपके सामने बयान की। इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम देखेंगे मेरे और आपके नबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र कैसा था। बहुत सारी बातें हमारे साथ हैं, सब्र अय्यूब की बातें भी हैं अलैहिस्सलाम। सबसे पहले हम लेंगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र, और क़ुरान मजीद सब्र के ताल्लुक से क्या कहता है, कैसी उसके फ़ज़ाइल बयान करता है, कि सब्र करने वालों को क्या क्या मिलेगा, क़ुरान की ज़बान में सब्र की फ़ज़ीलत क्या है, इंशाअल्लाह ये बातें भी हम सुनेंगे। इंशाअल्लाह कल की दर्स में जो बात हमारे साथ होगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र कैसे था, और क़ुरान सब्र के बारे में क्या कहता है, और सब्र करने वालों को क्या बदला अल्लाह तबारक व तआला से मिलता है, और अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों के लिए कैसे कैसे आला दर्जात जन्नत में रखे हैं, इसका ज़िक्र इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम सुनेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला जितनी बातें हम सुनते हैं उस पर मुझे और आपको अमल करने की तौफीक दे। खैरुल कलामी मा क़ल्ला व दल, बेहतरीन बात वो है जो कम हो और मुदल्लल हो। अल्लाह तबारक व तआला जो बातें हमने इस मजलिस में सुनी उस पर मुझे और आपको अमल करने की तौफीक दे। ऐ इलाहुल आलमीन, जितने हमारे साथ इस मजलिस में थे तमाम की नेकियों को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम को आफियत की दौलत नसीब फरमा, हमारी रोज़ी रोटी कमाई में बरकत अता फरमा, दुनिया और आखिरत की नेमतों से हमें माला माल फरमा।
या अल्लाह, दुनिया और आखिरत की नेमतों से हमें माला माल फरमा, हम में जो बीमार हैं उन्हें शफाया भी अता फरमा, शफाए कुल्ली अता फरमा, शफाए आजिला अता फरमा। ऐ अल्लाह, हम तमाम के मरहूमीन को बख्श दे, उनके कब्रों को नूर से भर दे। या अल्लाह, हमारी दुआओं को उनके हक में कबूल फरमा। इन्ना अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला नबी, या अय्युहल लदीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.